Hi, myself Vikram Varma. I stay in Delhi. I'm a very friendly person, good thinker, flexible to work in any situation. I can work for longer hours without any break, only if I'm interested. लाइफस्टाइल तो मेरा वैसे ही बिंदास रहा है और मेरा शुरू से ही एक सपना एक्टर बनने का है और आई एम रियली डेडिकेटेड टू अचीविंग इट। बात रही जहाँ तक फैमिली की, आई हैव वन एल्डर सिस्टर, शी इज़ हैप्पीली मैरिड। माई फादर इज़ अ बिजनेसमैन who runs water park with the name of the Jurassic Park. I work with him. One day I'll make him proud. My mother is a housewife. She is very religious. Come to the point about girls. Which type of girls I like or which type of girls I don't like. Simple, sober, सिंप्लिसिटी, सूट एंड साड़ी। भाई तुझे देखा तो ये जाना शर्म टाइप्स, मुझे वो लड़कियां पसंद है क्योंकि मैं खुद भी सिंपल हूँ। वो लड़कियां जो मैनिपुलेटिंग, माइंड से चलने वाली, एटीट्यूड, मुझे वो सब पसंद नहीं है। लेकिन माइंड से चलना कोई गलत बात नहीं है। मेरी लाइफ में बहुत अप एंड डाउन्स आए हैं। पहले मैं सिर्फ दिल से चलता था, अब दिमाग से भी चलता हूँ। दिल और दिमाग का जो ये कॉम्बिनेशन है ना, इसने मुझे इतना स्ट्रांग बना दिया कि मुझे कब किससे क्या बात करनी है, कब क्या स्टेप उठाना है, कब लोहा गरम है, कब हथौड़ा मारना है, तो आई कैन डू वेरी वेल। बात रही पर्सनैलिटी की, सलमान भाई का वैसे ही मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, उनको फॉलो करता हूँ, दोस्तों का दोस्त हूँ, यारों का यार हूँ, बिंदास हूँ। और मुझे देखने के बाद आपको लग ही रहा होगा कि मेरी कैसी पर्सनैलिटी है। बात रही फैशन और यूथ की, आप कुछ भी पहनो, वट एवर यू वॉन्ट टू वियर, धोती से लेकर कोट पैंट, कैरी करना आना चाहिए, फैशन अपने आप बन जाता है। और ये ऑडिशन मैं जो दे रहा हूँ, ये MTV क्रंच के लिए दे रहा हूँ। मैं यही चाहूँगा कि आप लोग मुझे सपोर्ट करें, प्यार दें और मैं इसमें पार्टिसिपेट कर पाऊँ। तो मैं यही कहूँगा कि, और ये मेरे लिए बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है कि मैं इसमें MTV क्रंच में आऊँ, तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें। थैंक यू माय फ्रेंड्स, थैंक यू ऑल।